हेलो मिस्टर बैजनाथ, प्लीज़ पिक अप द कॉल। बैजनाथ जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आप किस काम में व्यस्त हैं बैजनाथ जी? कृपया जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। आपके चाहने वाला का कॉल आया है। मिस्टर बैजनाथ, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आप जहाँ भी, कृपया जल्दी से फ़ोन उठाइए। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। प्लीज़ पिक अप द कॉल मिस्टर बैजनाथ।